હેલો વિદ્યાર્થી મિત્રો સ્વાગત છે આજે આપણે શીખીશું ધોરણ સાત વિષય હિન્દી પોથી પાઠ બે તબીયાદ તુમારી આતી હે પાઠ બે ના સ્વધન પોથીના તમામ પ્રશ્નોના જવાબની અહીં આપણે સમજ મેળવીશું સ્વૈધન પોથીના ભાગ એકની અંદર બીજા પાઠનો સમાવેશ થાય છે તો ચાલો શીખીએ ધોરણ સાત વિષય હિન્દી પાઠ બે તબિયાદ તુમારી આતી હે सर्वप्रथम प्रथम प्रश्न नंबर एक अ सही विकल्प चुनकर चौरस में सही का निशान कीजिए साचो विकल्प शोधी ने खाना में खरा निशानी करवानी है एक मैदानों में हरियाली कब लहराती है जवाब थश जब छमछम बूंदे गिरती है तब सवाल नंबर बे कलिया दरवाजे खोलकर कब मुस्काती है जवाब थश सुबह होते ही मुस्काती है सवाल नंबर त्रन खुशबू की लहरें जब घर से बाहर आ दौड़ लगाती है वाक्य में रेखांकित शब्द लहर का अर्थ क्या होता है जवाब तरंग होता है। सवाल नंबर चार सृष्टि की रचना करने वाला शब्द समूह के लिए एक शब्द क्या होता है जवाब थे सिर्जन हार सवाल नंबर पांच सही शब्द चुनिए चिड़िया मुस्काती बिजली मस्ती साचो शब्द मस्ती सवाल नंबर छ शब्दार्थ की गलत जोड़ पहचानिए खोटी जोड़ी है हरियाली तो बंजर जमीन त्यार प्रश्न नंबर एक पंक्ति आप पूर्ण कीजिए अही आपेली काव्य पंक्ति पूर्ण करवा जब छम बूंदे गिरती है बिजली चमचम कर जाती है मैदानों में बन बागों में जब हरियाली रह है आ रीते काव्य पंक्ति पूर्ण करीशू प्रश्न नंबर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में लिखिए एक सुबह होते ही चिड़ियों के अलावा कौन कौन अपनी प्रतिक्रिया देते हैं जवाब सुबह होने पर आकाश में तारे छिप जाते हैं रात का अंधेरा दूर होने लगता है पूर्व दिशा में सूर्योदय के पहले लाली छा जाती है पंछी चहचहाने लगते हैं कलिया खिलने लगती है फूलों की सुगंध हवा में फैलने लगती है इस प्रकार सोई हुई प्रकृति जाग उठती है सवाल नंबर बे हमें प्रभु की याद कब कब आती है जवाब हमें प्रभु की याद तारे सूरज चांद सागर पर्वत आदि प्रकृति के सुंदर और अद्भुत रूपों को देखकर आती है सवाल नंबर त्रौन ज्यादा बारिश होने से क्या होता है जवाब थे ज्यादा बारिश होने के कारण जगह जगह पानी भरने लगता है ज्यादा बारिश होने से गंदगी मच्छर या कीड़े मकोड़े पनपने की ज्यादा आशंका रहती है किसानों को खेतों में नुकसान होता है शहरों में वाहन व्यवहार भी ठप हो जाता है ज्यादा बारिश होने से बाढ़ भी आने की आशंका रहती है सवाल नंबर चार बारिश न होने से क्या होता है जवाब थे बारिश न होने से धान मक्का गन्ना बाजरा सहित अन्य फसलों की पानी की जरूरत पूर्ण नहीं होती बारिश न होने से पीने के पानी की तंगी रहती है नदी नाले सूख जाते हैं पशु पक्षी पानी की तंगी से व्याकुल हो उठते हैं सवाल नंबर पाँच छम छम जैसे अन्य शब्दों को ढूंढकर लिखिए छम छम जै शब्द शोधी ने लिखवाना है तो खोज खोज ठंडी ठंडी चम चम छम छम आ रीते अपने लखी सकी त्यारबाद हरियाली लहराने से हमारे जीवन में क्या परिवर्तन होता है जवाब थे हरियाली का हमारे जीवन में बहुत महत्व है हरियाली लहराने से किसान खुश खुशहाल हो जाते हैं हमारे जीवन के लिए उपयोगी औषधियाँ फल फूल और कई चीज़ें हमें आसानी से मिल सकती है प्रकृति का संतुलन बनाने के लिए भी हरियाली अनिवार्य है पेड़ पौधा लहराने से प्रकृति का सौंदर्य खिल उठता है और बहुत सारे पर्यटक स्थलों पर लोगों की भीड़ प्रकृति की यह हरियाली देखने के लिए उमड़ पड़ती है इस प्रकार हमारे जीवन में परिवर्तन होता है सवाल नंबर सात बारिश किस स्वरूप में धरती पर गिरती है वर्षा ऋतु में बादल बरसते हैं तब पानी की बूंदें छम की आवाज करती है ऐसा लगता है जैसे वे नृत्य कर रही हो उस समय बिजली भी चमकती है ऐसा लगता है जैसे वे नृत्य देखकर आकाश का चेहरा खुशी से चमक उठता है प्रश्न नंबर त्रन उदाहरण के अनुसार निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द कोष्टक में ढूंढकर वाक्य में प्रयोग कीजिए अं त्रण शब्द आप तेना अपने કૌષ્ટકમાંથી સમાનાર્થી શબ્દ શોધવાના છે અને પછી વાક્ય બનાવવાના છે ખુશી તેનો સમાનાર્થી આનંદ થશે દુનિયા તેનો સમાનાર્થી જગત થશે ખુશ્બુ તેનો સમાનાર્થી સુગંધ થશે અને લહર તેનો સમાનાર્થી તરંગ થશે હવે વાક્ય બનાવીએ ખુશી તો આનંદ વાક્ય બનાવી શકાય આપસે મિલકર મુજે બહુ જ ખુશી હોઈ આપસે મિલકર મુજે બહુ આનંદ હોવા दुनिया जगत तेना वाक्य बनावी शिकाय दुनिया बहुत छोटी है जगत बहुत छोटा है बे खुशबू तो सुगंध तेना वाक्य बनाई शिकाय गुलाब की खुशबू बहुत अच्छी है गुलाब की सुगंध बहुत अच्छी है तरण लहर तो तरंग ध्वनि की लहर सुनाई दे रही है ध्वनि की तरंग सुनाई दे रही है प्रश्न नंबर चार उदाहरण के अनुसार वचन परिवर्तन करके वाक्य में प्रयोग कीजिए उदाहरण याद तो यादें वाक्य बनायु मुझे आपकी याद आती है मुझे आपकी यादें आती है एक चिड़िया चिड़िया वहां चिड़िया है वहां चिड़िया है बे लहर तो लहरें पानी की लहरें आ रही है पानी की लहर आ रही है तर बिजलिया बिजली गिर रही है बिजलिया गिर रही है कली तो कलिया बगीचे में कली खिली है बगीचे में कलिया खिली है पांच लड़का तो लड़के वहाँ लड़का खड़ा है वहाँ लड़के खड़े है प्रश्न नंबर पांच निम्नलिखित शब्दों के अर्थ शब्दकोश में से ढूंढ कर लिखिए हरियाली हरे भरे पेड़ पौधों का समूह मस्ती आनंद उल्लास लहर तरंग हवा का जोका चार चिड़िया पंछी गोरैया सिर्जनहार ईश्वर अथवा प्रभु लखी जग दुनिया संसार बाद प्रश्न नंबर पांच ब निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश के क्रम में आधार पर लिखिए। आपेला शब्दों ने शब्दकोश क्रम में लखीशु कागज कंगन जंगल क्षमा अच्छा ज्ञान आ रीते लखी शक प्रश्न नंबर पांच क नीचे दिए गए शब्दों के तुरंत बाद शब्दकोश में आने वाले शब्द लिखिए बहुत पची लखी शकाय, भाई मैदान યવન મુસ્કાન યુગ બહાર ભાલુ ખુશી ઘર પથિક ફનસ અહીં આપેલા શબ્દો સિવાયના અન્ય શબ્દો પણ તમે લખી શકો છો પરંતુ શબ્દકોષના ક્રમ અનુસાર જે શબ્દ આવતો હોય તેના પછીનો શબ્દ તમે લખી શકો છો ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર છ અષ્ટકમે દીએ ગયેલ શબ્દો કે આધાર પર પ્રશ્નવાક્ય બનાવીએ એક વેદાંત દોડ રહા હૈ કૌનના આધારે પ્રશ્નવાક્ય બનાવીશું कौन दौड़ रहा है बे धरती पर बारिश गिर रही है कहाँ ने आधारे प्रश्न बनावीशू बारिश कहाँ पर गिर रही है त्रण सुबह में चिड़िया खुशी के गीत गाती है कब ने आधारे प्रश्नवाक्य बनावीशू चिड़िया कब खुशी के गीत गाती है चार सेठ ने कुत्ते के गले में पट्टा बांधा क्या ने आधार बनावीशू सेठ ने कुत्ते के गले में क्या बांधा पाँच शिकारी ने गोली से हिरण को मारा प्रश्नवाक्य बना भी शिकारी ने किससे हिरण को मारा छ मुक्त होने से कुत्ता खुश हो गया क्यों ने आधार प्रश्नवाक्य कुत्ता क्यों खुश हो गया सात मैं सबके साथ अच्छा व्यवहार करता हूँ मैं सबके साथ कैसा व्यवहार करता हूँ त्यार बाद प्रश्न नंबर छ सही वाक्य के सामने चौरस में सही की निशानी कीजिए एटले आप खाना में खरानी निशानी करवा है एक खेलती है सेहत के लिए मुस्काना जरूरी है त्र अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत चार लाखा चकित हो गया प्रश्न नंबर सात अ निम्नलिखित भावार्थ वाली काव्य पंक्तियां लिखिए अह आपेलो भावार्थ होव्य पंक्तियां लिखवा दूर दूर आती हुई ठंडी हवा मस्ती लेकर आती है तब है जगत पिता परम पिता परमात्मा तुम्हारी याद आती है अर्थवाड़ी काव्य पंक्ति जब ठंडी ठंडी हवा कहीं से मस्ती ढोकर लाती है हे जग के सिर हार प्रभु तब याद तुम्हारी आती है त्यार बीजू सुबह होते ही कलिया अपने दरवाजे खोल खोल कर दुनिया पर मुस्काती है कलियों की मुस्कान से सुगंध की लहरें बाहर आकर दौड़ लगाती है आवा अर्थ वाली काव्य पंक्ति कलिया दरवाजे खोल खोल जब दुनिया पर मुस्काती है खुशबू की लहरें जब घर से बाहर आ दौड़ लगाती है त्यार प्रश्न नंबर सात ब निम्नलिखित पंक्तियों का भावार्थ अर्थ लिखिए। जब बहुत सुबह चिड़िया उठकर कुछ गीत खुशी के गाती है तेनो भावार्थ अर्थ चिड़िया भोर में जल्दी उठकर इस तरह चहचहाने लगती है जैसे वे खुशी के गीत गा रही है। बे मैदानों में वन बागों जब हरियाली लहराती है तेनो अर्थ थे वर्षा ऋतु में चम चमकर वर्षा की बूंदे गिरती है और चमचमकर बिजली चमकती है जब मैदानों वनों और बागों में हरियाली लहराने लगती है अपना पाठ